इंसान के बारे में कुछ ऐसे फैक्ट्स जो इंसान ही नहीं जानते, लेकिन मैं जनवाऊंगा। सबसे पहले शायद आप यकीन ना करो, लेकिन हम इंसान टेक्निकली जहर प्रोड्यूस करने के बिल्कुल काबिल हैं। हमारी बॉडी में वो सारी चीजें मौजूद हैं जिससे हम सांप की तरह जहर बना सकें। हालांकि वुमेन्स के लिए तो जबान ही काफी। नेक्स्ट, जब इंसान की बॉडी बहुत ज्यादा भुखमरी से गुजरती है तो हो सकता है कि इंसान का दिमाग अपने आप को ही खाना शुरू कर दे। नेक्स्ट, एक स्टडी से पता चला कि हम इंसानों को कुत्तों से ज्यादा हमदर्दी होती है इंसानों के मुकाबले। यानी कि अगर किसी के पास पेट डॉग है तो वो